Hey all you awesomely blossomy people out there, welcome back to my channel. My name is Nirupama and I hope you all are doing great. Well, it's another day, another vlog. So today is my off. Officially, it's my off. As you know that because of this lockdown, it's work from home for a lot of us, including me. So aaj finally Sunday hai and finally mujhe kuch time mil raha hai mere liye ki main vlog kar sakun. Otherwise the entire day is so hectic. I have so many things to do, ghar ka kaam, office ka kaam, and then by the time ye sab cheeze se mujhe fursat milti hai raat ho jati hai. So yeah, so today I thought ki let me do something for my skin. Kafi mujhe matlab I'm quite okay with it, but मैंने सोचा कुछ मुझे करना चाहिए to make it feel good, right? So वैसे तो ठीक है, but then मुझे लगा कि मुझे I should do something, you know, something special for my skin. So yeah, so it's specifically it's a skincare video. So before I get started, let me tell you. Okay, before I start telling you about my skin type and all, let me just take out some ice from the refrigerator. Okay. So this thing I've just started doing because in the morning generally hamara chehra, eyes specially kafi puffy ho jati hai, swelling si hoti hai hamare chehre mein. So basically generally log immediately uthne ke baad, mood hone ke baad step karte hain, but I do it all right, let me just place you somewhere so that I can talk. Alright, so generally ये जो step है, लोग they do it like first thing in the morning, they get up, they wash their face and they do it then. But I like to do it after I take shower. So as you can see मेरे बाल अभी भी गीले हैं, तो I have just taken shower and अब मैं ये ice लगा रही हूँ अपने चेहरे पे ताकि थोड़ा जो swelling है और आँखें थोड़ी जो puffy puffy है, सूजी हुई है, वो ठीक हो जाए. And it's all mess like you can see. I'm not a professional, okay? So I try to do things to my skin and yeah, this is how I do it. So this is raw, this is me, this is real me. So yeah, I think I'm done with the eyes. Oh, I'm done with the eyes. So now I'll let it dry apne aap. I let the this thanda pani absorb into my skin and then I'll tell you what I do next, okay? ओके, जैसे कि आप देख सकते हैं कि पानी अब अब्सॉर्ब हो चुका है ऑलमोस्ट मेरे चेहरे पे. सो अब मैं क्या करने वाली हूँ, आई एम गोइंग टू गेट सम एलोवेरा फॉर माय स्किन केयर. सो बेसिकली आज का जो हीरो है, आज का जो स्टार है, इट्स गोइंग टू बी एलोवेरा. सो यू ऑल नो दैट इट इज़ रियली गुड फॉर आर स्किन, फॉर आर हेयर, फॉर आर बॉडी. तो मेरे गार्डन में, जो मेरा छोटा सा गार्डन है, सो उसमें मैंने एलोवेरा लगा रखा है. सो हम एक एलोवेरा का लीव अभी कट करके लेके आएंगे. Alright, so this is the aloe vera plant I have in my house. So now what I'm going to do, I'm going to cut a leaf. So this one maybe. So yeah, I'm just going to cut it. Alright, so the first and very important step is to wash the aloe vera leaf properly. So I'm just going to take it under the running water, tap water. I'm going to wash it properly. Alright, so to prepare a cleanser, we are going to take a teaspoon of aloe vera gel and very little amount of milk. So I think this much would be fine. Yeah. अगर आपके पास कच्चा दूध हो, so nothing like it. बट मेरे पास कच्चा दूध नहीं है, सो जो मैंने बॉईल कर रखा था पहले से, सो आई एम यूजिंग द सेम मिल्क. नाउ आई एम गोइंग टू मिक्स इट वेल. ऑलराइट, वी हैव द क्लींजर ओवर हियर, सो नाउ आई एम गोइंग टू अप्लाई इट ऑन माय फेस लाइक सो. आई डोंट लाइक द स्मेल ऑफ द मिल्क, बट क्या करें, इट्स गुड फॉर योर स्किन. लाइक अ क्रीम आई एम गोइंग टू अप्लाई इट ऑल ओवर माई फेस.
और एट मैंने आप लोगों को ये बताया नहीं ना कि मेरी स्किन टाइप क्या है. सो माय स्किन टाइप इज एक्सक्यूज मी, इट्स ऑयली टू कॉम्बिनेशन. सो या सो जो भी मैं इस्तेमाल कर रही हूँ अपने चेहरे पे, एक ऑयली स्किन वाला या कॉम्बिनेशन स्किन वाला इस्तेमाल कर सकता है. ऑलराइट, सो नाउ और अनदर थिंग आई वॉन्ट टू टेल यू गाइज दैट जैसे मैंने एलोवेरा, फ्रेश एलोवेरा लिया है, सो ये मेरे साथ हमेशा होता है कि जब भी मैं लगाती हूँ मुझे एकदम से थोड़ी ईचिंग सी होती है, एंड देन आफ्टर सम टाइम इट्स फाइन. लाइक राइट नाउ व्हेन आई अप्लाइड, सो थोड़ी सी मुझे ईचिंग सी हुई एंड उसके बाद अभी अभी कुछ नहीं हो रहा है. सो यू नो इमिजिएटली लगाते ही थोड़ा सा ईचिंग सा होता है, उसके बाद इट इज़ ऑल गुड. सो अगर आपके साथ ऐसा कुछ हो सो एंड काफ़ी मतलब ज़्यादा देर तक हो, सो प्लीज़ रिमूव इट, क्योंकि मे बी यू आर एलर्जिक टू दैट इंग्रेडिएंट. और अगर आपको पता है ऑलरेडी कि यू आर एलर्जिक टू एलोवेरा लेट्स से, सो यू कैन जस्ट सिंपली यूज रॉ मिल्क, कच्चा दूध आप इस्तेमाल कर सकते हैं एज अ क्लिंजर. ये मैं छोटी थी तब करती थी, मतलब एक दो बार ही किया होगा, बहुत बार तो नहीं किया मैंने. हाँ बट सो यू मसाज इट एटलीस्ट फॉर नथिंग टू एटलीस्ट फॉर 2 मिनट्स, नाइसली मसाज इट इन टू योर स्किन. इफ यू हैव ड्राई स्किन सो यू कैन पुट सम हनी ऑल्सो इन दिस क्लिंजर, तो आपको आपकी स्किन को और ज़्यादा मॉइस्चर मिलेगा. ऑलराइट, अप्लाई सम क्लिंजर टू योर नेक एरिया एज वेल, नॉट टू फॉरगेट द नेक. नाउ व्हाट आई एम गोइंग टू डू, आई एम जस्ट गोइंग टू लीव इट फॉर सम टाइम. अभी इट्स स्टिल वेट, ठीक है, तो थोड़ा जब ये सूख जाएगा लेट इट अब्जॉर्ब इन टू माई स्किन द गुडनेस ऑफ एलोवेरा एंड मिल्क, एंड देन आई एम गोइंग टू रिंस इट विथ वाटर. ऑलराइट, सो नाउ अभी हम क्या करने वाले हैं, नाउ वी आर गोइंग टू प्रिपेयर द स्क्रब फॉर द फेस. ऑलराइट, नाउ टू प्रिपेयर द स्क्रब ऑल वॉट वी नीड इज एलोवेरा जेल, लेमन एंड पाउडर्ड शुगर. सो आई गॉट दिस ब्राउन शुगर फ्रॉम कैफे कॉफी डे, या आई नो आई एम चीप दैट वेज. सो या आई एम जस्ट अगेन गोइंग टू टेक 1 स्पून ऑफ एलोवेरा जेल, थोड़ा सा और. ओके, नाउ आई एम गोइंग टू एड फ्यू ड्रॉप्स ऑफ लेमन इन टू दिस, ज़्यादा नहीं, जस्ट फ्यू ड्रॉप्स. ओके, दिस मच इज फाइन. आई एम गोइंग टू पुट द पाउडर्ड शुगर into this. Again, mix it really well. Hello, so I'm back. So here I have the scrub. Now I'm going to apply it. Okay, you can see skin kafi saaf lag rahi hai mujhe. Personally, not just promoting my नुस्खा, बट देन एक्चुअल में मुझे लग रहा है फ़र्क. सो नाउ आई एम गोइंग टू टेक थोड़ा सा द स्क्रब एंड आई एम गोइंग टू अप्लाई इट लाइक सो, वेरी जेंटली, रिमेंबर इट्स अ स्क्रब. ओके, सो अगर आप ऐसा ऐसा करोगे सो आप अपने स्किन को डैमेज करोगे, टिश्यूज, स्किन टिश्यूज को डैमेज करोगे, टू बी स्पेसिफिक. So now very gently massage this scrub. You can apply some here also on your lips if your lips are tan. It's really good for that also. Another thing, whenever you put this sugar, make sure ki powdered sugar ho. क्योंकि अगर आप जो प्रॉपर शुगर शुगर डालोगे यू नो कितना पड़े उसके पार्टिकल तो देते पड़े. सो अगर आप उसको रब करने लग जाओगे तो अगेन इट विल डैमेज योर स्किन टिश्यूज. सो ऑलवेज मेक श्योर दैट यू टेक द पाउडर्ड शुगर. ऑलराइट, अगर आई एम गोइंग टू डू दिस स्टेप फॉर गुड 3-4 मिनट्स और सो, टेक सम मोर प्रोडक्ट. कंजूसी बिल्कुल नहीं करनी हमें. ऑलराइट, द स्क्रब इज क्वाइट स्टिकी नाउ, सो अगेन आई एम डन विद द स्क्रबिंग. नाउ आई एम गोइंग टू लेट इट ड्राई एंड देन आई विल रिंस इट विद वाटर
एंड जब तक ये हमारा जो स्क्रब है थोड़ा ड्राई होता है तब तक हम बनाते हैं फेस पैक। So now for the final step, we are going to make a face pack. Again, I'm going to take some aloe vera gel. A teaspoon of gram flour, which is your besan. A pinch of turmeric. ज़्यादा हमें हल्दी नहीं डालनी है, वरना हमारा मुंह बहुत ज़्यादा पीला पीला हो जाएगा. Now, a few drops of lemon. If you have dry skin, you can also add honey in it. And now I'm going to mix it. Okay, so this is how the consistency should be. Not too thick, not too runny. All right, so the last and the final step is mask. So again, I'm going to apply it on my face like so. All right, another thing I would like to tell you that अगर आपके पास फ्रेश एलोवेरा नहीं है या एलोवेरा प्लांट नहीं है तो आप मार्केट में काफ़ी एलोवेरा जेल मिलते हैं, सो यू कैन बाय दैट एंड यू कैन यूज़ दैट इन योर फेस पैक और क्लिंजर एंड स्क्रब। वन थिंग आई वॉन्ट टू टेल यू दैट अगर आपको पहचान करनी है कि असली एलोवेरा जेल कौन सा है या मोर नेचुरल कौन सा है, सो एक चीज़ का हमेशा ध्यान रखिएगा कि जो एलोवेरा जेल होता है इट इज़ ट्रांसपेरेंट, इट डजन हैव एनी कलर। सो वेन एवर यू बाय एनी एलोवेरा जेल प्लीज़ चेक कि उसमें कोई ग्रीन कलर तो नहीं है या यू नो इस टाइप के, क्योंकि अगर कलर है तो इट मीन्स कि इट्स नॉट नेचुरल। सो या दैट इज़ द वन थिंग आई वुड लाइक टू टेल यू। और अगेन अनदर थिंग, जब भी आप ऐसे मास्क लगाते हैं तो आप बोले नहीं क्योंकि उससे रिंकल्स पड़ते हैं, ठीक है? और या बस तो अभी जब तक अभी सूखने लग जाएगा तो मैं बोलना बंद कर दूंगी। ऑल्सो यू कैन यू शुड मसाज दिस स्क्रब जब तक ये ड्राई नहीं होता है, सो नाइसली मसाज इट इन टू योर स्किन। अगेन इट वर्क्स वेल एज अ स्क्रब। Not to forget your neck. You want, if you want, you can use any sort of brush. I don't have any, so I'm just use my hands for applying anything on my face, any sort of mask. All right, so we are done with this. So I'm going to leave it for 15-20 minutes and then again I'm going to rinse it. Right? So see you after 20 minutes. Alright guys, so I have rinsed my face and this is how my skin looks. So yeah, after removing the pack, after washing it off, I've applied this cream by Himalaya. This is my all-time favorite. So yeah. Yeah, that's pretty much it for this vlog. Let me know how did you like it. If you like it, make sure you give this video a big thumbs up. Try it at home if you find it helpful. Nothing like it. Let me know in the comment section below. And I'll see you in my next video. Take care and stay at home. Bye.